हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम लोग फिर से चल दिए नर्सरी की तरफ। ऐसे तो पेड़ बहुत सारे हैं हमारे घर में, पर फिर से भूत चढ़ा है कुछ पेड़ लगाने का। तो चलिए देखते हैं आज क्या क्या पेड़ लेते हैं और क्या क्या लगाते हैं। ये देखिए यहाँ पे कितने सुंदर सुंदर गुलाब हैं। ऐसे बहुत सारे पेड़ थे। देखिए पीला गुलाब कितना सुंदर लग रहा है। और आते ही मेरे सुपुत्र ने नुकसान कर दिया है। देख सकते हैं गुलमेंदी का पेड़ जो कि टूट चुका है। और यहाँ पे बोरी काटते हुए और कहते हुए ये बात बोल रहे हैं कि लग रहा है मिट्टी फिर से कम हो जाएगी। हमेशा हमारा रिकॉर्ड रहा है, जब भी हम लोग पेड़ लगाते हैं कभी मिट्टी कम हो जाती है या तो कभी गमले कम हो जाते हैं। और देखिए ये सारे पेड़ हम लोग लेके आए हैं वहाँ से नर्सरी से। और यहाँ पे आदि अपने पापा की हेल्प कर रहे हैं। और मैंने आदि से बोला सबसे हाय बोलिए, तो आदि यहाँ पे देखिए आप लोग को हाय कह रहे हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आदि के हाय का रिप्लाई जरूर दे दीजिएगा। तो यहाँ पे सारे पेड़ लग चुके हैं और ये था मेरा मिनी ब्लॉग। अगर अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। टिल देन बाय बाय।